हाय फ्रेंड्स, आज मैं इस सुपर क्ले की मदद से एक प्यारा सा डॉगी किचन बनाऊंगी और मैं यहाँ पर अपने खुद के डॉगी मिकी को बना रही हूँ। मिकी वाइट कलर की थी, अब वो इस दुनिया में नहीं है। उसे गुजरे हुए 4 साल हो चुके हैं, बट वो मुझे हर रोज़ बहुत ज़्यादा याद आती है। तो आज उसी के याद में मैं ये किचन बना रही हूँ और वो इतनी ज़्यादा प्यारी थी कि उसे बनाना इतना आसान नहीं था। मैं एंड में उसकी पिक अटैच कर दी हूँ, आप उसे देख लीजिएगा। मेरी मिकी आप लोगों को कैसी लगी ये ज़रूर बताना।